Oh, this is Nathia Gali. This is Ali Bhai, the soldier. भाई कैसा फील कर रहे हैं? हैदर भाई, फुरकान भाई, कैसे हो आप? रास्ता दिखाएं इनको जरा, यहाँ पे हम चल रहे हैं। ये देखें जी, कुछ नजर नहीं आ रहा। पिछले 4-5 किलोमीटर से चलते आ रहे हैं और आगे 6 किलोमीटर जाना है और कुछ नहीं नजर आ रहा, लेकिन फिर भी हम आपको बहुत ज्यादा याद कर रहे हैं। फुरकान, मैं तेरे बजूके को मिस कर रहा हूँ। Oh yeah man, ओ मैन, much needed bazooka right now. रास्ते भी गुम होते जा रहे हैं। रास्ते गुम होते जा रहे हैं और This is called adventurous trip. कभी कभी कजाकिस्तान में मूवीज लगी होती थी इस तरह। Okay guys, my hands are chill. ओके, हमारा तो किस्मत में लिखा था, लेकिन आप तो देखते हुए भी जलील हो रहे होंगे मेरे ख्याल से। लेकिन अच्छा हुआ आप नहीं आए साथ, क्योंकि ब्लॉकेज है और हमें तकरीबन 12 किलोमीटर चलना पड़ गया है। और जो हमारे साथ थे साथी, उनको हमने कंफर्टेबल करने के लिए गाड़ी में भेज दिया और खुद पैदल चल रहे हैं, जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। Imagine guys, 12 kilometers on foot in this stormy weather.